दावत रेसिपी में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ काढ़ा बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। अगर आपको सर्दी, जुकाम, खांसी, गले में दर्द, बलगम की समस्या है तो आप इस काढ़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको इस काढ़े से बहुत ही जल्द आराम मिलेगा। इस काढ़े को बच्चे और बड़े दोनों ही ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन बटन ताकि वीडियो के आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिले। काढ़ा बनाने के लिए हमने ली है 1 इंच ग्रेटेड अदरक। अदरक सर्दी, जुकाम, बुखार में काफ़ी फायदेमंद होती है और ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। 1 चम्मच सौंफ। सौंफ में एंटीबैक्टीरियल गुण पाया जाता है। ये भी खांसी जुकाम से निपटने में फायदेमंद होता है। आप इसे चाय के साथ उबाल कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 छोटी कटोरी ग्रेटेड गुड़। गुड़ बहुत ही फायदेमंद होता है और गुड़ गर्म होता है। ये हमारे गले में जमा कफ और खांसी को बहुत ही जल्द खत्म करता है। 4 से 5 काली मिर्च दरदरी कुटी हुई। काली मिर्च जुकाम में बने कफ को खत्म करती है और भूख को बढ़ाती है। 1 चम्मच अजवाइन। अजवाइन बहुत ही फायदेमंद होती है, कफ को बाहर निकालने में मदद करती है। 4 लौंग। लौंग जो है गले की खराश को ठीक करती है और ये कफ को भी खत्म करती है। 4 छोटी इलायची। छोटी इलायची बंद नाक खराश में आराम देती है। तुलसी की 6 से 7 पत्तियां। तुलसी एंटीबैक्टीरियल होती है। तुलसी इम्यून सिस्टम को मजबूत करती है। खांसी से होने वाले बुखार में बहुत ही इफेक्टिव होती है। दालचीनी के 1 बड़े टुकड़े को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ ली है। दालचीनी से गले के दर्द में और छाती के दर्द में आराम मिलता है और ये सिर दर्द को भी खत्म करती है। 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर एंटीबायोटिक होता है। हल्दी खराब बैक्टीरिया को खत्म करती है। नमक। काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम पतीले में 250 ml पानी डालेंगे। इसमें लौंग डालेंगे। इसमें दालचीनी के टुकड़े डालेंगे। इसमें कद्दूकस की हुई अदरक डालेंगे। अगर आपके पास अदरक नहीं हो तो अदरक पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कुटी हुई काली मिर्च डालेंगे। इसमें सौंफ डालेंगे। सौंफ का इस्तेमाल आप चाय में भी कर सकते हैं। इसमें अजवाइन डालेंगे। इसमें 6 से 7 तुलसी के पत्ते डालेंगे। इसमें ग्रेटेड गुड़ डालेंगे। गुड़ डालने से काढ़े का टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। इसमें 4 इलायची को तोड़कर डाल लेंगे। इन सबको पानी में अच्छी तरीके से मिला लेंगे। इसमें हम 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसमें 1/4 चम्मच नमक डालेंगे। सादे नमक की जगह आप काले नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सबको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अब काढ़े को ऐसे ही उबलने देना है जब तक ये आधा ना हो जाए, यानी 250 ml पानी का 125 ml पानी ना हो जाए। आप देख सकते हैं कि काढ़ा अच्छी तरीके से उबल गया है और ये आधा हो गया है। काढ़ा अब तैयार हो गया है। गैस को अब हम बंद कर देंगे और काढ़े को छान लेंगे। काढ़ा अब रेडी हो गया है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इसको किस तरह से लेना है। अगर आप किसी छोटे बच्चे को दे रही हैं तो 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दिन में और 1 चम्मच शाम को। बड़े लोग 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दिन में और 2 चम्मच शाम को ले सकते हैं। आप इसको नॉर्मल टेम्परेचर में ठंडा करके कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर माय वीडियोस एंड सब्सक्राइब माय चैनल।